حضرت تیر دادا تیر علی شاہ علیہ رحمہ کلکتہ کے ذکر ہوئے آپ لوگ پہچانتے ہوں گے. ان کی ایک بات بڑی پسند آئی ہم کو, ہم آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں. بولتے ہیں آپ نے فرمایا دھونے کے چار بڑے فائدے ہیں, انہیں دھونے کے چار بڑے فائدے. میرے بھائی ہلو, میری دھونے کے چار بڑے فائدے ہیں, سن لو دماغ میں کھوٹ لو. ایک پانچواں فائدہ بھی ہے لیکن وہ بیان نہیں کیے, چھپا لے گئے ہم بعد میں. پانچواں فائدے دیر آر فائیو بینیفٹ فار تیری مریضی. پانچ بینیفٹ آپ کو کیا بتاتے ہیں؟ پہلا فائدہ کہ پیر سے آپ کو دنیا میں بھی آرام ہوگا, دنیا کی مصیبتیں بھی حل ہوگی. کہہ دیجیے سبحان اللہ. اب کہیے تو فائدہ ایک سو پہلے پوائنٹ پر ایک بار حضرت ابو الحسن کرتانی رحمۃ اللہ علیہ سے چار آدمی ملنے کے لیے آیا, بولا کہ حضور ذرا جا رہے ہیں دریا سیر کرنے کے لیے, تو آپ ہم کو بتائیے کہ کیا وظیفہ پڑھیں اور کیا کہیں ایسا کہ دریا میں ڈوبے نہیں سکنے. تو ہوائی جہاز نہیں تھا ویسا, اتنا آنے سے لوگ جاتے تھے. حضرت حسن کرتانی رحمۃ اللہ علیہ تذکرۃ الاولیاء کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, دیکھ سکتے ہیں وہ کتاب چھپی ہوئی. چار یا پانچ تک صاحب کے پاس آتا ہے, کہتا ہے میرے لیے فرمائیے ارشاد. اگر ابو الحسن کرتانی فرماتے ہیں جاؤ دریا میں مصیبت آئے گی تو کہنا یا ابو الحسن کرتانی. کیا کہنا؟ کہنا یا ابو الحسن کرتانی المدد, میں تمہارے لیے مدد کے لیے تیار ہو جاؤں گا. پانچواں شخص تو تھا سال میں کچھ کہا ہے, اللہ کو پکارے تو کہتا اپنا تکلیف میں اللہ کو پکارا ہے کہ بڑھوا پکارے اللہ کو پکارا ہے نا. تو چار کو آپ سیدھا صحیح رکھتا ہوں بھائی, کرو میں کو چار کو آپ چار آدمی آپ صحیح کرتا تھا. بولا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, پانچوں آدمی کا پتہ چلا گیا, وہ دھول مول یقین والا تھا, چالو بھیا یقین والا تھا. ٹھیک ہے بھائی, صحیح بات ہے, راستے میں بہت بڑا طوفان حدود مل گیا اس کو, اور دریا میں جو ہے اس کا بیڑا غرق ہو. چار آدمی یا ابو الحسن کرتانی کو پکارا, وہ چاروں جو ہے پٹرا پر جاتے جاتے دریا کے کنارے, اور جو نہیں پکارا وہ غرق ہو. لوٹ کر کے چاروں آدمی آئے ابو الحسن کرتانی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. خیریت تو ہے, بولو کیا خبر؟ ہاں ہم تو لوٹا ہوں. ایک آدمی نظر میں نہیں آ رہا تو میں وہ تو گھر کھول. اچھا سمجھ گئے تھے تو روشن گلی آدمی تھے. بولے کہ حضور ایک بات سمجھ میں نہیں آئی, ذرا خلاصہ کر دی. دیکھیے مریض جو ہوتا ہے پہلے اکا پکا نہیں کرتا ہے, پہلے وہ بات مان لیتا ہے بعد میں پوچھتا. اور فرمائی جس کا عقیدہ صحیح ہوگا پہلے سر کی پرواہ بداری کرتا, اس کے بعد بابے کہتا ہے حضور مجھے کیسے ہوا تھا ذرا بتا دیجیے سمجھا دیجیے. ہم نے جگہ بیٹھے ہوئے ہم کو یاد ہے بہت سی بات پوچھتے تھے جناب, بہت بات حضور سے اللہ کے بات کرتے پوچھتے تھے بچے کیسے بولے تھے حضور جی بتائیے, ہم کو یاد ہے. اور پھر تو مرید پیر کا یہ ہونا چاہیے, تو وہی چاروں آدمی جب لوٹا نا تو ہم تو بچ گئے, حضور جی مر گیا ہے وہ گھر کھول گیا, ہم لوگ بچوں کے چیز سمجھ نہیں آئے. مسکرائے بتائیے حضور کیسے ہی کام ہو گیا, ہم آپ کا نام پکارے تو حضرت ابو الحسن کرتانی کیا فرماتے ہیں؟ غور فرمائیے. کچھ نہیں ہے بھائی, ارے تم اللہ کو پکار سکتے تھے صحیح بات, پکارنا پڑھنا تو چاہیے, لیکن تم اللہ کو جانتے ہو نہیں جانتے ہو؟ ارے ہم دیکھے بھی ہیں سنے بھی ہیں دو چیز رکھتے. تو تم جب ہمارا نام لیا نا تو ہم تمہارے لیے اللہ کو پکار دیے. تم ہمارا نام لیا تو ہم تمہارے لیے پکار دیے. اور کیسے ٹو گیا اللہ اللہ کرا کر اللہ سے دوستی لا اللہ سے جان میں پہچان تو دوسرے نے بتاؤ کہہ دیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلیئر ہے؟ ابھی پہلے فائدہ ہوا بھیا,
अरिफिन पाजा आता खाना पीना मुर्गी होना का पहला फायदा की दुनिया में मुसीबत में बचा लेते हैं थी। दूसरा फायदा खुद नहीं कमा रहे कमर में जब मुर्गी नजर आएगा उस वक्त भी खैरियत समूह को लेंगे कमर में कुछ तो किए नहीं जब जाओगे कमर में तो वहां तो मुर्गी ना के मंदिर तो का मंदिर है ना का क्या बोल रहे कैसे जवाब दे रहे हो कोई बात नहीं मैं वहां चल जाता कोई बात नहीं कैसे मदद होती है तो सबको मालूम है अगर नहीं मालूम है तो शॉर्ट में कहा जाए हाँ अच्छा खासा मैं किसी रंग चल रहा है कि आदत थी कि किसी मजार पर जब जाते थे तो थोड़ा उस जनाजे के बाद कबर पर जाते थे जनाजे की नमाज जनाजे की नमाज पढ़ने के लिए तो थोड़ी देर बैठ लेते थे बैठ जाते थे और मुराकबा करते थे उनकी आदत थी। तो एक कब्र के पास हो गए उनके साथ उनकी मुरीद भी थे बैठ गए बयान करते हैं अपनी किताबों में खाजिदान की किताबों में मतलब फरमाइए मतलब जल बात हम कर रहे हैं कोई हवा हवा ही नहीं। तो जब बैठ गए क्या देखते हैं तो उनका मकबरा जो था उनके पीर भाई का था मैंने साया बाबा के ही कोई पीर भाई थे जो हजरत उस्मानी हारून रहमतुल्लाह अलैह की मुरीद से उन्हीं का कब्र था। देखते क्या है हजरत उस्मान हारून रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले आए कब्र में कह दीजिए सुभान अल्लाह। आप फरिश्ते जो सवाल जवाब कर रहे हैं तो हजरत उस्मान हारून ही कह रहे हैं कि छोड़ दो इससे कुछ मत पूछो ये मेरा मुरीद है। फरिश्ते कहते नहीं नहीं ये आपका मुरीद नहीं है तो आपको छोड़ दिया था आपका सीधा कहाँ रखता था कहीं रुक में भी नहीं आता था। तो आजा तो उस्मान आ रही देखिए क्या कहता अरे क्या हुआ आई हमको छोड़ दिया हम थोड़ी छोड़ दिए मेरी हमको छोड़ दिया तो हम थोड़ी छोड़ दिए हमको बचेगा हजरत खाजा महमूद चिश्ती लिखते हैं उसमें हवाले के साथ की फरिश्ते को लौट जाना पड़ा और उसको बसारत मिल गई मकफरत हो गई उस मुरीद की सिर्फ मुरीद होने की वजह से मुरीद होने के दूसरे फायदे क्लियर मुरीद होने के तीसरे फायदे हसन कहाँ जाइएगा यहाँ बच गए वहां भी बच गए वहां धराई वहाँ हर चीज अपनी मुरीद की सिफारिश करे अल्लाह बेजनी कहते अल्लाह ताला सब पर्दा को छिपा देंगे कि हम जिसको हुक्म दे देंगे वो सिफारिश कर देगा। अब किसको हुक्म दे देगा पता नहीं है कह दीजिए सुभान अल्लाह। अरे उसी को हुक्म देगा जो उसका होगा हमारा हुक्म नहीं देगा आपको हुक्म नहीं देगा बगैर दोस्ती किसी को हुक्म देता है तो फूल तो बुरन करता है सोचने की बात है। हश्र के मैदान में पीर मुरीद की सिफारिश करेगा और उसको पकड़ा करके जहन्नम से बचा करके जन्नत मिले जाएगा। आज के बाद मुतुल्ला ने फरमाते हैं कि मेरा मुरीद वो हो ही नहीं सकता है जो अपने दोस्तों और अपने चाहने वालों को बख्शा करके जन्नत में न जाए। गौर कीजिए आप ये समझे पीर की बात नहीं है हजरत बायजीद बोस्तानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि वो मेरा मुरीद ही नहीं हो सकता है जो अपने दोस्तों और यारों को बख्शा करके जन्नत में ना जाए। फिर से समझिए यानी जो बगैर दूसरे को बताए हुए जन्नत में चला जाएगा वो मेरा मुरीद ही नहीं तीर को कहने का मतलब ये हुआ कि हजरत बायजीद बोस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के एक एक मुरीद को ये पावर है कि वो अपने दोस्तों साथियों मुरीदों को बताए बिना जन्नत जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता है। बड़े बड़े औलिया की क्या बात बड़े बड़े औलिया की क्या बात करते हैं भाई शुरू में समझ में आ गए क्लियर दुनिया में फायदा कबर में फायदा हासिल एक फायदा तो हम भुला रहे हैं हो सकता है याद आ रहे तो कह देंगे लेकिन चौथा और सबसे बड़ा फायदा कह दे
चौथा फायदा दीन की इल्म, इल्म दीन, इल्म दीन हासिल करके इबादत करेंगे, मुस्लिम के बताए हुए तरीके पर जाएंगे तो जन्नती हो जाएंगे। सुभान अल्लाह, जो इतना था तो पार हो गया, सवाल गलत तो पार हो गया, भाइयों का कैसे ना पार होगा, कह दीजिए सुभान अल्लाह। भाई भाइया भी तो क्या कहना, उसको छट गया तो जन्नती हो ही गया है, तो शक नहीं करो, कह दे कि हम नहीं निकले ना जानो, तो जानो में जाने वाला जाना ही ना वाला निकलेगा, जो जाएगा ही नहीं निकलेगा क्या भाई, जाने की बात ही नहीं। यहाँ तो बड़े बड़े लोगों ने लिखा दिया कि मोमिन के नूर से जहन्नुम भी पनाह मांगती, जो मोमिन के नूर से जहन्नुम पनाह मांगती, मतलब तेरी आग तेरी नूर मेरे आग को बुझा देने वाली है। ए मोमिन जल्दी से गुजर जा, ए मोमिन जल्दी से गुजर जा, तू जरा से जल्दी से गुजर जा, कहीं ज्यादा जरा आ जाएगा तो मेरा आग खड़ा हो जाए। इश्क की आग, ईमान की आग की यह हाल है, तो इश्क की आग का क्या हाल होगा, कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्लियर हो गया। चौथा फायदा भैया, अगर मुरीद नहीं हुआ तो मुरीद हो जाओ भाई, ऐसे करके मुरीद हो जाओ, कहीं भी कट जाओ। अब कटने पर एक बात कह दे और तो कह दे, रिमोट बना कहा है पता नहीं, हजरत को मौका मिले हजरत मकबूल कैफुद्दीन की आई रहमतुल्लाह अलैह। हजरत मकबूल कैफुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मिराज बना कर दिया, अच्छा फिर आइए मजा आएगा, इधर आइए बहुत मजा आएगा, माशाल्लाह तो दीजिएगा भाई, आप इल्म का बहुत ख्याल रखते हैं माशाल्लाह। अगर तो मकसूद है खुद बिहारी में मुकुल्ला है क्या फरमाते हैं, चलो भाई नौजवान चीजी को हल करने का मन हुआ, कौन सी को अली साहब तुम्हें क्या बात, क्या बात, क्या शौक है चीजी साहब, चीजी को जानते हो अपने मकतूबात में लिखते हो कि जानते हो चीजी को हल करने का शौक हुआ, क्या वो हल करेगी, क्या वो हज कर सकेगी, तुम लिखते हाँ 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 वो हज कर सकती है, कैसे कर सकती है, अरे वो कबूतर के पैर में चिपक जाएगी, हज हो जाएगा करा जाएगा उतर के, कह दीजिए सुभान अल्लाह। हमारे लोग समझिए हम क्या कहना चाह रहे हैं, पढ़े लिखे माशाल्लाह आप लोग कम नहीं हो, कहने का मतलब ये हुआ मेरे प्यारे भाइयों पढ़े लिखे नौजवानों और ततराओं के नामी गिरामी बुजुर्गों, कि एक चींटी अगर कबूतर के पैर में चिपक जाए तो सात समंदर पार हो सकता है, मैं आशिके रसूल के दिल में चिपक जाऊंगा तो क्यों नहीं जन्नती होगा। एक चींटी जो कबूतर के पैर में चिपकती है तो वो मक्का मदीना की जियारत कर लेती है, कबूतर हज करेगा तो चींटी का भी हज हो जाएगा, ये है सोबत का असर। अरे एक बात और कह दें, काठ पानी में डूब जाता है, लोहा पानी में नहीं डूबता है, बात है, लोहा पानी में डूब जाता है, काठ पानी में नहीं डूबता है, लेकिन वही 10-20 मन लोहा को काठ वाला नाव बना करके रख दो डूब जाएगा ना, क्यों रहे तो डूबेगा समय भाई, सोबत का असर, सोबत जाले तो ना काले तो नहीं, शादी का चले गए, अब सोचिए लोहा डूबने वाला चीज काट के साथ हो गया तो नहीं डूबा, हम और आप गुनागार अगर अच्छों के साथ हो जाइए जरूर बच जाइएगा मेरे दोस्त, कसम खुदा की बच जाइएगा। क्या फायदा, चार फायदा, पांचवा फायदा की तरफ हम बढ़ रहे हैं, घबराइएगा नहीं सुन के जाइएगा, पांचवा फायदा और असल फायदा मुरीद होने का, गौस पाक के जबान मुबारक से सुनिए, कहते हैं इरादा कर लिया मौला तो वाकई में मुरीद है, इरादा कर लिया मौला तो वाकई में मुरीद है, वो
जिसे दुनिया की ख्वाहिश हो न इस दरबार में आए। चार फायदा में एकदम कंप्रोमाइज है, लेकिन पांचवा फायदा में कोई कंप्रोमाइज नहीं। हम आप मुरीद को फायदे में हो ही रहे हैं, लेकिन होना नहीं चाहिए। हम और आप बटो है, हम और आप आराम के लिए, जन्नत के लिए, बचाव के लिए, मुसीबत से बचने के लिए वगैरह वगैरह फायदे के लिए मुरीद होते हैं, लेकिन मुरीद होने का ही मकसद मुरीद होने का असल मकसद लोग पास करवाते हैं कि मौला का इरादा है, मौला का इरादा। हम में से कोई शख्स ऐसा नहीं है, हम में से कोई ऐसा शख्स नहीं है, मौला का इरादा किसी के पास नहीं। कभी अगर मौका मिले तो बढ़िया से पूछ लीजिएगा कि बच्चा नहीं आ रहा चलो फिर साहब के पास, शादी नहीं आ रहा चलो फिर साहब के पास, भूत पकड़ लिया चलो फिर साहब के पास, घर में फला काम चलो फिर साहब के पास, घर का आन बन रहा दुआ तारीख के पास। हाँ ठीक है, उनसे तो कोई बात ज्यादा समझदार आदमी निकले। हाँ कवर का सुनते हैं कि बड़ी बहुत मुश्किल घड़ी है, फिर भी काम ले रहा हूँ। ये पिछले चार फायदे में सब आदमी आ जाते हैं, हम आप सब पांचवा फायदा लेके कौन आए थे पूछिए हमसे। हजरत मौलाना हजरत नजामुद्दीन औलिया हजरत हजामुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह बाबा अफजल किया, ये सब मुरीद नहीं हुए थे दुनिया के लिए। तो जो जिसके लिए मुरीद हुआ वही चीज पाया नहीं, जो इरादा रखिएगा वही नहीं पाइए। उनके पास सब चीजें, आपको क्या चाहिए। आज जो गुफ्तगु हम लोग कर रहे हैं ये जो छिल चुकी है मकसद है आज कि मौला की तरफ ले जाता है दुनिया की तरफ। ये पांचवा फायदा है जो मेरे धोने से हासिल होती है, और उस आदमी को हासिल होती है जिसको तलाश होती है। उस आदमी को हासिल नहीं हो सकती जिसको कोई तलाश नहीं हो। आप कितना ही बड़े बड़े मकसद है आज की बात करें, इसके मन में तो लग रहा है कि हमारे बच्चे तबियत कैसे होगी, हमारा बच्चा कैसे होगा, हमारा बीमारी कैसे होगी, हमारा लड़ाई झगड़ा कैसे होगा, बाबा कैसे करके कर्म कर दीजिए। जय हिंद। चलिए बहुत कल के बाद हमने किया, कुछ दिन सभी और आपसे करेंगे। आज बताइए और आपके दिल को गर्मा दे माशाल्लाह। दरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद वअला आलिही वसल्लम।